अच्छा, आपने आसमान में ये वाइट लाइन छोड़ते हुए प्लेन को काफी बारी देखा होगा। क्या आपने कभी सोचा है कि ये वाइट लाइन क्यों छोड़ते हैं प्लेन्स और इसे कहते क्या है? इसे कॉन्ट्रेल्स कहते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है कंडेंसेशन ट्रेल। जब हाई ऑल्टीट्यूड पे फ्लाई करते हैं तो वहां का टेम्परेचर बहुत कम होता है, -40 डिग्री सेल्सियस या उससे भी ज्यादा। और जब प्लेन चल रहा होता है उसके इंजन की जो गर्मी होती है वो काफी ज्यादा गर्म होती है, 500 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर। तो उस समय उसमें से जो गर्म गैसेस निकलती हैं उसके अंदर वाटर वेपर होता है, और जैसे ही ये वाटर वेपर इतनी ठंडी हवा से टकराते हैं तो वो तुरंत कंडेंस हो जाते हैं, जैसे सर्दियों में कैसे आपके मुंह से धुआं निकलता है। ये छोटे छोटे आइस क्रिस्टल्स मिलके बनाते हैं उस सफेद लाइन को जो हमें कंट्रेल्स के रूप में दिखते हैं। और ये सारे प्लेन्स कंट्रेल्स नहीं छोड़ते, ये डिपेंड करता है कि जहाज कितने ऑल्टीट्यूड पे फ्लाई कर रहा है, उसका टेम्परेचर उस समय क्या है और ह्यूमिडिटी कितनी है। नेक्स्ट टाइम जब आसमान में आप कॉन्ट्रेल देखो तो याद रखना, इट इज नॉट पोल्यूशन, दीज आर फ्रोजन वाटर वेपर्स। एविएशन की दुनिया इज वेरी कूल, इजंट इट?